क्या बनाने जा रहा है इसमें तू? काढ़ा। हाँ, काढ़ा बनाने आता है? हाँ, कैसे बनाया जाता है बता जरा। अदरक कूट के, दालचीनी, तुलसी हाँ? पत्ता, काली मिर्च, लौंग डाल के उसे उबालने का और थोड़ा सा शक्कर डालने का। अच्छा, कितना लगा है? उसके अंदर है, माँ जो घस के रखे थे के अंदर है, निकाल ला इधर। नहीं मैं इधर ला, नीचे किचन के ऊपर मत कूट, नीचे ला। गया आँख में? आया मजा? आता है, मुझे आता है। आता होता तो है नहीं कुछ भी। तो इसमें हम थोड़ा दालचीनी डालेंगे। दालचीनी निकाल उसमें से पहले। दे, मैं करती हूँ, दे तू। नहीं नहीं ठीक है, बस और दालचीनी डाल, थोड़ा और एक टुकड़ा डाल। काली मिर्च डाल ज़्यादा, 10 काली मिर्च ज़्यादा डाल, ज़्यादा डाल, 8-10 से भी ज़्यादा। अरे उतना नहीं, रुक। धनिया नहीं है, एकदम बारीक कूट उसको। और इसे अच्छे से और तेज पत्ता एक निकाल, ये सब पहले रख, ये सब पहले रख, और तेज पत्ता निकाल। एकदम बारीक कर। क्या बोले? सुबह चाय भी मिल गई। हाँ, तो बनाना सीखो। कैसा बना था? तुमसे छोटा भैया था ना, सब सीख गया था। बस तुमको तो कुछ भी नहीं आता अभी तक। खुद ही बोलती तो मैं 8वीं 9वीं में सिखाई थी सब उसको। अब बोलते खुद तो नहाने भी नहीं आता अभी तक तुमको। खुद ही नहीं रहने को आता है ना। कुछ नहीं आता है। अच्छा एक जगह पर एक कान के यहाँ पे पीठ के पीछे पानी तक नहीं जाता है, साबुन का बहुत दूर की बात है। बस पीठ के पीछे घसना होता है, मेरा हाथ नहीं जाता है। अच्छा यहाँ से भी नहीं अच्छा, जाता। खेलने में बराबर आता है हाथ पैर आगे पीछे, आगे बारीक पीछे। हो चुका है। और बारीक कर, पहले उसको तेज पत्ता निकाल। हाँ तो मैं नहीं, तेज पत्ता निकाल करूँगा पहले। तुम्हें। दे दे, मैं करती हूँ, तो ऐसे नहीं होएगा। छोड़ो मुझे, आज तो करते हैं। अब इसमें तेज पत्ता को तोड़ के डाल देंगे। एकदम बारीक कूट उसको। इसमें 5-6 लोग दो तुलसी का पत्ता किधर है? बस बस और कम कर उतना। और ये तुलसी का पत्ता डालो, तुलसी पत्ता डाल देंगे और इसे कूट लेंगे। बारीक कर, एकदम एकदम बारीक कर। हमारा फ्लोर एकदम सफा है, गंदा नहीं है। मैं साफ सुथरा रखती हूँ घर को। दालचीनी लौंग इसे आप कोरोना में बनाते थे। कोरोना में सब लोग काढ़ा ही बना बना के पीते थे, गर्म पानी और काढ़ा। उस समय सब लोग कितना डर गए थे, तेरे को पता है ना? चाय भी तीखा लगने लगा था। और आज भी तो वैसे ही चाय बनता, काली मिर्च और अक्सर मैं इतना तीखा नहीं बनाऊंगा। काली मिर्च और अदरक वाला चाय हमारे घर में पीते। बारीक कर एकदम। छोटी इलायची डाले? नहीं, 2 डाल, 2-3 इसमें 4 छोटी इलायची सब चीज। डाल- अरे 4 में दे, 2 ही 3 दे बस। इसे भी अच्छे से कूट लेंगे। ये सब डब्बा ना पोंछ के रखना, ऐसे रखना मत, में पहले बोल दे जितना भी तूने निकाला है। अच्छे से कूट स्टोव लिया में, है। आराम से डालो। अब इसमें पानी डाल के इसमें डालेंगे। थोड़ा सा और पानी डाल लो, पूरा इसी में। थोड़ा अचानक डालो ना, ऐसे ही बस बस, ज़्यादा जोर से मत करो कि बाहर आ जाएगा। काढ़ा बनाना सीख रहा है बस। गैस पे रखो, गैस पे रखो, अभी इसे चालू करो गैस। रेगुलेटर बंद है। 1 चम्मच डालो चाय पत्ती। 1 चम्मच चाय पत्ती डालेंगे। बस जरा सा कड़वा हो जाएगा ना तो ज़्यादा। और शक्कर का डब्बा खोलो। पहले से कड़वा है। कड़वा नहीं रहता, तीखा रहता है बहुत ज़्यादा। कड़वा तीखा दोनों होती है। और अब इसमें 2 चम्मच शक्कर डालेंगे। 2 से 3 चम्मच डालो।
2 ही चम्मच डालो, बाद में ज़्यादा मीठा नहीं अच्छा लगता। काढ़ा काढ़ा ज़्यादा तीखा अच्छा नहीं लगता ना, काढ़ा तो कड़वा और तीखा ही रहता है। ये लो रखो उधर, बाद में देखते हैं। अब इसको अच्छे से पकने दो। ये मैं पहली बार काढ़ा बनाने का एक्सपीरियंस ले रहे हो, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा। और किसके लिए बना रहे हो? पप्पा के लिए। हाँ, पप्पा के लिए रख के। क्या हुआ है पापा को? खांसी आ रही है। हाँ, बहुत तेज खांसी वो है दूर उनको। से आए थे ना, तब से टूर पे उनको गए थे ना हवा 2-4 दिन लग के गया लिए, है। तो वहीं से आए, तब से तबीयत खराब है उनका। हवा लग गया उनको। खांसी और बहुत ज़्यादा है। अब क्यों पता है? वो बस बुखार से था, आए ना, बुखार ठीक हो गया, खांसी है। ट्रेन से आने वाले थे, बस से आए वो। टिकट ही नहीं मिल रहा था ट्रेन टिकट का। कैंसिल हो गया था उनका। टिकट मिल ही नहीं रहा तत्काल था, में चल रहा था। ट्रेन का टिकट ही नहीं मिल रहा था। यहाँ पे हमारा चाय पक रहा है कृष्णा का, और यहाँ पे काढ़ा बन रहा है इसके पप्पा का। गरम गरम बोल पीने के लिए। और ये बकेट विकेट इधर कितना सारा रखा कृष्णा, हटाओ सब।